अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है जी सबके। दोस्तों ये एक कबूतर, टेडी कबूतर आप देख सकते हैं, ये बैठा हुआ है, लेकिन आप देख सकते हैं सांस किस तरह ले रहा है। इसको सांस की प्रॉब्लम आई हुई है। अब देखें ये मुंह खोल के सांस ले रहा है। अभी कैमरा में इतना क्लियर नहीं आ रहा, लेकिन अगर आप गौर करेंगे इसको सांस लेने में थोड़ी दुश्वारी हो रही है। तो आज की वीडियो में मैं इसकी ट्रीटमेंट करूँगा और साथ में आपके साथ भी शेयर करता हूँ। चलिए इसको एक दफ़ा पकड़ लेते हैं, फिर मैं आपके साथ सारी तफसील शेयर करता हूँ। ये दोस्तों इंजेक्शन है। ये हम 1 सीसी की सिरिंज लेंगे और उसमें 0.1 सीसी यानी कि उसका 10वां हिस्सा जो है भर लेंगे इंजेक्शन। ये भी मैं इंजेक्शन लगा के आपको तरीक़ाकार इंजेक्शन का बता के फिर आपके साथ इसका नाम भी शेयर करता हूँ। मैं आपको डोज भी दिखा दूँ। दिखाओ। ये आप देख सकते हैं जी, मैं क्लियरली आपको दिखाता हूँ। 0.1 सीसी बिल्कुल, ये देखें 0.1 सीसी बिल्कुल थोड़ा सा भरना है आपने। और इसको हम इसके सीने में लगा देंगे, सीने के गोश्त में। एक मिनट, जिस तरह हम इनको वैक्सीन लगाते हैं उसी तरह हम बिल्कुल इस इंजेक्शन को भी लगा देंगे। इसको निशान लगा लो। ये आप देख सकते हैं इसका सांस लेने के स्टाइल से अंदाज़ा हो रहा है कि इसको सांस लेने में मुश्किल हो रही है। ये हमने एक बार इसको इंजेक्शन लगा दिया है। इंशाल्लाह उम्मीद है कल तक ये ठीक हो जाएगा। अगर इसको कल भी ये प्रॉब्लम रहे, ये प्रॉब्लम इसी तरह बरकरार है, तो कल एक मरतबा फिर हम इसको ये एक डोज़ लगा देंगे इंजेक्शन की। लेकिन उम्मीद है कि कल तक ठीक हो जाएगा, इसलिए मैं इस कबूतर को मार्किंग कर लेता हूँ। इसको देखें रेड कलर की मार्किंग कर रहा हूँ। इसको मार्किंग करके छोड़ दूँगा ताकि मुझे केज भी नज़र आ जाएगा कि इसका सांस सही हुआ है या नहीं हुआ। ये भी मैं छोड़ के मार्किंग करके छोड़ता हूँ। उसके बाद मैं आपके साथ इंजेक्शन का नाम शेयर करता हूँ। आप दोस्तों के कबूतरों में अगर सांस की प्रॉब्लम हो या उनको खांसी की प्रॉब्लम हो तो आप ये इंजेक्शन यूज़ कर सकते हैं। चले मैं इसको मैं अब इसके केज में छोड़ दूंगा। इसको मैं छोड़ दूंगा और कल अपडेट दूंगा आपको इंशाल्लाह इसकी। चले अब वो मेडिसिन भी देख लेते हैं। दिखाना इंजेक्शन निकाल के दिखाना। जी दोस्तों, ये वो इंजेक्शन जो हमने अभी कबूतर को लगाया जिसको सांस की प्रॉब्लम थी, इसका नाम आप देख सकते हैं टाइलोसिन, और ये इंपोर्टेड है। ये लोकल भी मिलता है, लेकिन डॉक्टर्स रिकमेंड करते हैं कि ये इंपोर्टेड ही यूज़ किया जाए। ये आप देख सकते हैं मेड इन स्पेन है। जी दोस्तों, ये उस कबूतर की अपडेट आप देख सकते हैं कि अब इसको सांस लेने में प्रॉब्लम नहीं आ रही। इसका हमने इलाज कर दिया हुआ है। तो अगर आपके कबूतरों में भी इस तरह प्रॉब्लम रहे तो आप उनको 3 से 5 दिन तक टाइलोसिन का इंजेक्शन लगा सकते हैं।